क्या आपने कभी अपने अंदर एक आवाज़ सुनी है जो आपको बताती है क्या सही है और क्या गलत? एक्चुअली इसे इनर कॉन्शियस कहा जाता है। हमारे अंदर की वो आवाज़ जो डिसीजन लेने में हमें रोकती या समझाती है। तो कभी ऐसा हुआ है कि तुम कोई काम करने वाले हो लेकिन अंदर से किसी ने कहा रुक जाओ। वो कोई और नहीं था, वो तुम्हारी अपनी ही आवाज़ थी। हम सबके अंदर एक इनर कॉन्शियस होता है जो हमेशा सही और गलत के बीच खड़ा रहता है। कभी वो तुम्हें बचाता है, कभी वो तुम्हें डराता है, कभी उसकी बात सुनने का मन करता है तो कभी उसे नज़रअंदाज कर देने का। साइकोलॉजी कहती है ये वो हिस्सा है हमारे दिमाग का जो हमें खुद से सवाल करवाता है, पर असली डर तब लगता है जब वो आवाज़ इतनी ज़्यादा बोलने लगे कि हम समझ ही ना पाए कि कंट्रोल हमारे पास है या उसके पास।